हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। खांसी सूखी हो या बलगम वाली, दोनों के लिए ही यूज़फुल फार्मूला है। सबसे पहले 4 चम्मच सूखी सौंठ का पाउडर, 8-10 काली मिर्च, 4-5 चम्मच अनार के छिलके सुखाकर पाउडर किया हुआ, उसके अंदर आधा चम्मच काला नमक। इन सब को बिल्कुल बारीक पीस लें, चाहे कुंडी सोटे से पीस लें, चाहे मिक्सी से। कुंडी सोटे से वैसे बहुत बारीक पीसे जाएंगे, और बारीक पीसने के बाद किसी कांच के जार में या एयर टाइट कांच की बोतल में सुरक्षित रखें। ध्यान रहे कि फ्रिज में नहीं रखना, फ्रिज में नमी आ जाती है और नमी से ख़राब हो जाता है। 1-2 दिन बाद धूप में थोड़ा ढक्कन ढीला करके धूप में रखें। धूप से नमी नहीं आ पाएगी और कई दिन तक सुरक्षित रख सकेंगे। ज़्यादा बनाना हो तो अनुपात यही रहेगा, मात्रा बढ़ाते जाएं। अगर थोड़ा बनाना है तो मात्रा ठीक है। ये बड़ों के लिए जब लेना है, खांसी उठे तो चुटकी भर जीभ पर रख कर चाट लें, और बार बार उठती हो तो 1/4 चम्मच आधा गिलास गुनगुने पानी में घोलकर पी लें। ध्यान रखें, खाली पेट नहीं पीना। नाश्ते के 1 घंटे बाद पी सकते हैं। नाश्ते से पहले जब खाली पेट उठते हैं उस टाइम बिल्कुल नहीं पीना। गर्भवती स्त्रियां ना पिएं। बच्चों के लिए 7-8 साल के बच्चों को दे सकते हैं, मात्रा 1/4 रहेगी। उससे छोटे बच्चों को देना भी पड़े, बहुत मजबूरी हो तो 2-3 साल के बच्चे को दे सकते हैं। बड़ों की मात्रा का 7-8 गुना कम, यानी 8वां हिस्सा। वीडियो अच्छा लगे, रिज़ल्ट अच्छा मिले तो कमेंट्स बॉक्स में लिखना, दोस्तों को शेयर करना, आप भी लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू।